हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल चतुर्वेदी फार्मेसी में। मित्रों, आज हम एक इम्पोर्टेंट सिरप की बात करेंगे जो कि एक प्रकार का ड्राई कफ सिरप है। उसका नाम है लुफिस्ट DM प्लस। मित्रों, यह 100 ml पैक में उपलब्ध होता है। इसके मैन्युफैक्चरर की बात करें तो ईस्ट अफ्रीकन इंडिया ओवरसीज़ द्वारा निर्मित है यह, और इसका जो मार्केटेड किया जा रहा है, मार्केट में बेची जा रही है, वह लुपिन इंडिया लिमिटेड द्वारा यह बेची जा रही है। यह एक प्रकार की ड्राई कफ सिरप है जिसका प्रयोग आप सूखी खांसी, एलर्जिक सिम्टम्स जैसे छींक आना, बहती नाक, आँखों से पानी आना और गले में इरिटेशन होने पर कर सकते हैं। यदि आपको लंग्स में, चेस्ट में कंजेशन लगता है, स्टेफनेस लगता है, तो आप अकड़न जकड़न लगती है, तो भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यह एक प्रकार का ड्राई कफ सिरप है। यह लुपिन लिमिटेड द्वारा बेचा जा रहा है मार्केट में। हम इसके थोड़े से आपको कंपोजिशन की बात करें तो 5 ml कंटेन में इसमें क्लोरफेनेरामाइन मेलेट 2 mg में और फिनाइल एफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg और डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg की मात्रा में उपलब्ध है। यह एक प्रकार का ड्राई कफ सिरप फॉर्मूला है जो कि सूखी खांसी में प्रयोग किया जाता है। मित्रों, आज हमने आपको एक कफ सिरप की जानकारी दी जिसका नाम लुपिस्ट DM प्लस है, जिसका प्रयोग सूखी खांसी में और एलर्जिक कंडीशन में जैसे बहती नाक और गले में खराश, आँखों से पानी आना, इस प्रकार की कंडीशन में किया जाता है। इसकी MRP की बात करें तो यह 87 रुपये के मूल्य पर आपको मार्केट में उपलब्ध है। मित्रों, हमने जो आपको जानकारी दी आपको कैसी लग रही है, कृपया कर कमेंट्स करके बताएं, और मेरे चैनल चतुर्वेदी फार्मेसी को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।